क्या बात है, अभी क्यूट कैट ने अभी चोरी किया है। जा रहा है धीरे धीरे, दौड़ा रहा है उसका मालिक, दौड़ा रहा है। जाते देख पा रहे हैं कितनी खुशी। वाह, काट रहा है तरबूज को, देख पा रहे हैं कितना हैप्पी है अभी। बहुत अच्छा लग रहा है। इस वीडियो को एंजॉय करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब। ये देखो खा रहा है मजे में।